धूप में अभिस्कर सा खेल रहा था जब उसने एक नन्ही चिड़िया को गिरा देखा। शिकार करने की बजाय उसने तिरे कुपकी दी बजाय उसने उसे नरमी से उठाकर पेड़ के पास रख दिया। घोंसला ऊंचा था तो उसने जोर से म्याऊं किया। माँ चिड़िया आई, पहले डरी फिर समझ गई कि व्हिस्कर्स ने मदद की है। उसने बच्चे को घोंसले में रखा और प्यार से चहक कर धन्यवाद दिया। अगले दिन वह एक बेरी लेकर आई। एक नई दोस्ती की शुरुआत हुई।